आज का शिरडी साईं संदेश। मेरे बच्चे, हर दिन एक नया आरंभ है और हर नया वर्ष एक नई आशा। अपने दिल में सच्चाई और विश्वास रखो। जो भी कठिनाइयाँ आए उनका सामना धैर्य और श्रद्धा से करो। ईश्वर का आशीर्वाद हमेशा उनके भक्तों के साथ रहता है। इस वर्ष अपने कर्मों को सुधारने और दूसरों की सेवा करने का संकल्प लो। मेरे बच्चे, सबका मंगल हो, सबका भला हो, ये ही मैं चाहता हूँ। नव वर्ष तुम्हारे जीवन में सुख, शांति और समृद्धि लाए। श्रद्धा और सबूरी के साथ आगे बढ़ो। मैं साथ हूँ तुम्हारे। जो तुमने अतीत में दुख भोगे हैं, भूतकाल में जो तुम्हें कष्ट मिले हैं, वो अब भूल जाओ, क्योंकि आगे का जीवन तुम्हारा सुखमय होने जा रहा है। बीत चुका कल तुम्हारे लिए सीख है और आज तुम्हारे कर्मों को सुधारने का अवसर है। हर सुबह मेरी कृपा तुम्हारे साथ है और हर रात मेरी छाया तुम्हारी रक्षा करती है। डर और चिंता को त्याग दो, मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूँ। श्रद्धा और सबूरी के पथ पर चलो, यही तुम्हारी विजय का मार्ग है। दूसरों की मदद करो, यही सबसे बड़ा पुण्य है। ईमानदारी से मेहनत करो, जो तुम्हारा है वह तुम्हें ज़रूर मिलेगा। क्रोध और अहंकार को त्यागो, अपने दिल को प्रेम और करुणा से भर लो। हर स्थिति में भगवान का धन्यवाद करो, क्योंकि हर पल तुम्हें मजबूत बनाने के लिए ही है। इस नव वर्ष पर ये संकल्प लो कि अपनी आत्मा को शुद्ध रखो, अपने भगवान के चरणों में सच्चे मन से प्रार्थना करो और दूसरा, सेवा का भाव जगाओ, ज़रूरतमंदों की सहायता करो और तीसरा, सकारात्मकता को अपनाओ। हर परिस्थिति में ईश्वर की लीला को समझो, परमात्मा की लीला को समझो। वो जो कर रहा है तुम्हारी भलाई के लिए ही कर रहा है, उसमें ही तुम्हारा भला छिपा है। जो मुझ पर विश्वास रखता है उसका कभी अनिष्ट नहीं होता। मैं उसका भार उठाता हूँ, जो अपने कंधों पर दूसरों का भार उठाता है। यह नववर्ष तुम्हारे जीवन में नई रोशनी, नई उमंग और शांति लेकर आए। मेरा आशीर्वाद हमेशा तुम्हारे साथ है, क्योंकि तुम एक नेक, सच्चे और ईमानदार व्यक्ति हो। यूं ही अपने नेक कर्मों से, अपनी अच्छाई से, सच्चाई से इस दुनिया को खूबसूरत बनाते जाओ। तुम्हारा हर दिन मेरे द्वारा रचा गया एक नया वरदान है। हर सांस में मेरी कृपा है, हर कदम पर मेरा मार्गदर्शन है। जो बीत गया उसे भुला दो, भविष्य की चिंता मत करो। सिर्फ वर्तमान में जियो और अच्छे कर्म करते रहो। श्रद्धा और सबूरी को अपनी ताकत बनाओ। मैं तुम्हारी हर पुकार सुन रहा हूँ। भक्ति का आधार श्रद्धा और सबूरी है। जो श्रद्धा रखता है उसे सब कुछ प्राप्त हो जाता है। कभी किसी का बुरा मत सोचो, बुरे विचार से जीवन में बाधाएं आती हैं। सबके प्रति दया भाव रखो, ईश्वर उसे आशीर्वाद देते हैं जो दूसरों के लिए जीता है। दान और सेवा का महत्व समझो। जो कुछ भी तुम्हें मिला है उसमें से ज़रूरतमंदों को दो। इस नए वर्ष का आशीर्वाद यही है कि सकारात्मक सोच को अपनाओ। तुम्हारा दृष्टिकोण ही तुम्हारा भविष्य बनाएगा। धैर्य से काम लो, हर कठिनाई सिखाने के लिए आती है, उसे वरदान ही मानो। प्रभु पर पूरा विश्वास रखो। जब तुम्हारा मन डगमगाए तब मेरे चरणों में सच्चे भाव से आ जाओ। आभार प्रकट करो। हर सुबह और हर रात अपनी सफलता और सुख के लिए प्रभु को धन्यवाद दो। मैं अपने भक्तों की रक्षा करता हूँ, चाहे कितनी भी कठिनाइयाँ आए। जो मेरी शरण में आता है उसका जीवन मैं आनंद से भर देता हूँ। इसलिए स्वयं के भीतर छिपे प्रेम और दया भाव को जगाओ। हर परिस्थिति में मेरे प्रति अटूट विश्वास रखो, अपने ईश्वर के प्रति अटूट विश्वास रखो। जहाँ भरोसा अटूट होगा, दृढ़ होगा, वहीं आपकी हर परिस्थिति में जीत भी होगी। दूसरों की खुशी में अपनी खुशी को खोजो। सिर्फ अपनी खुशियों के लिए ही मत सोचो, अपनी खुशियों के लिए ही काम मत करो। दूसरों की खुशियों के लिए भी काम करो, दूसरों को भी खुशियाँ दो। फिर देखना तुम्हारा जीवन कैसे सुख और शांति से मैं भर दूंगा। यह नववर्ष तुम्हारे जीवन में नई ऊर्जा, उत्साह और मेरी असीम कृपा लेकर ज़रूर आ रहा है। इसलिए बस अच्छे और नेक कर्म करते रहो। तुम्हारे परिवार पर हमेशा मेरा आशीर्वाद बना हुआ है। बस यूं ही खुश रहो, प्रसन्न रहो और साथ ही मेरे बताए हुए रास्ते पर चलते रहो। फिर देखना तुम्हारे जीवन में कोई बाधा नहीं आने दूंगा मैं। नया घर और नई शुरुआत होने जा रही है इस नए वर्ष पर। नया घर सिर्फ चार दीवारों का ढांचा नहीं होता बच्चों, बल्कि वह स्थान है जहाँ प्रेम, शांति और सुकून का वास होता है।
तुम्हारे नए घर में मेरे आशीर्वाद ज़रूर होगा, जहाँ हर कोना मेरी कृपा से रोशन होगा। जो सपना तुमने देखा है वह जल्द ही साकार होने जा रहा है। नए घर के साथ नई एक यात्रा भी शुरू होगी। आशीर्वाद और खुशियों से भरा होगा तुम्हारा जीवन। मेरे बच्चे, घर वही पवित्र होता है जहाँ सच्चाई और भक्ति का निवास होता है। घर को सेवा और दान का केंद्र बनाओ। जो ज़रूरतमंदों की मदद करता है उसका घर हमेशा समृद्ध रहता है। हर कोने में ईश्वर का स्मरण करो। प्रार्थना और प्रेम से घर को पवित्र बनाओ। तुम्हारा घर मेरी कृपा का आंगन बनेगा। जहाँ प्रेम और भक्ति होगी वहाँ मैं खुद निवास करूँगा। भविष्य की चिंता मत करो, क्योंकि तुम्हारा आज ही तुम्हारे आने वाले कल का आधार है। जो भी होगा वह मेरे आदेश से होगा। तुम्हें सिर्फ अपने कर्मों पर ध्यान देना है। श्रद्धा और सबूरी का मार्ग अपनाओ और मैं तुम्हारे जीवन की हर कठिनाई को सरल बना दूंगा। डर को त्यागो। भविष्य उन्हीं का होता है जो विश्वास और धैर्य रखते हैं। मेहनत करो। जो आज ईमानदारी से परिश्रम करता है उसका भविष्य उज्जवल होता है। प्रभु पर पूरा विश्वास रखो। जब राह कठिन लगे तो ईश्वर को याद करो, भगवान का नाम लो। मैं तुम्हारे लिए नए रास्ते ज़रूर खोल दूंगा। सकारात्मक सोच रखो। जैसा सोचोगे वैसा ही तुम्हारे जीवन में होता चला जाएगा। भविष्य को उज्जवल बनाने के लिए मेरा मार्गदर्शन अपनाओ। पहला, सच्चे दिल से प्रार्थना करो। ईश्वर से जुड़ो और हर फैसले में उनकी सलाह लो। दूसरा, सेवा का भाव रखो। दूसरों के लिए किया गया भला तुम्हारे जीवन को और उज्जवल बनाएगा। तीसरा, हर परिस्थिति को स्वीकार करो। सुख हो या दुख हो, उसे ईश्वर की योजना समझकर स्वीकार करो। चौथा, धैर्य रखो। हर चीज़ अपने समय पर होती है। जल्दबाजी से बचो। भविष्य की चिंता वही करते हैं जिनके पास विश्वास की कमी होती है। जो मुझ पर विश्वास करते हैं उनका भविष्य मैं संवारता हूँ। घबराओ नहीं, दुखी मत हो। मैं तुम्हारा जीवन हर पल अपनी कृपा से भर दूंगा। भविष्य में तुम्हारे लिए मैं वही चुनूंगा जो तुम्हारे लिए सर्वोत्तम होगा। हमेशा धैर्य, शक्ति और विश्वास का वरदान दूंगा तुम्हें। भविष्य को लेकर सकारात्मक रहो बस। अपने आशीर्वाद से तुम्हें मैं सही दिशा दिखाता चला जाऊंगा और हर सपना तुम्हारा ज़रूर पूरा होगा। विश्वास और धैर्य बस बनाकर रखो। तुम्हारा जीवन आगे बहुत उन्नति की ओर जा रहा है। मेरी कृपा और आशीर्वाद से तुम्हारे जीवन में किसी भी चीज़ की कोई कमी नहीं होगी। हमेशा हर दिन तुम्हारा मंगलमय होगा। आने वाला कल जो है, आने वाला वर्ष तुम्हारे जीवन में ढेर सारी खुशियाँ लेकर आ रहा है। अब बस बेफिक्र हो जाओ, तुम्हारा जीवन उज्जवल होने जा रहा है। मैंने तुम्हें भाग्य से भी ज़्यादा देने का सोच रखा है। तुम्हारी ज़िंदगी बहुत खूबसूरत बनने वाली है। बस बेफिक्र रहो और मेरा नाम जाप करते रहो। राम कृष्ण हरि, राम कृष्ण हरि, राम कृष्ण हरि।